और मैं सारे हमारे ब्रदर्स को थैंक यू कहना चाहूँगा। काश, सदा, सचिन, हुसैन, बालराज, संजू और सुनील एंड विजय और ये घर वाले सब इधर हैं। और इन 5 लोगों को हम ऐसे घर से इनको हम शिफ्ट कर रहे हैं, क्योंकि अगर ये आज एक रात भी और रुकते तो वो घर गिर सकता था, उनकी जान को खतरा था। और प्रभु ने हमें ये अवसर दिया है कि इस फैमिली को हम बचा सकें। ये हमारा काम नहीं है, प्रभु का काम है। और मैं धन्यवाद करूँगा प्रभु यीशु मसीह, इन सब को आप रेस्क्यू करने के लिए हमें आपने सहायता दी है प्रभु। और इनको एक अच्छे से ठिकाने में ले जाने के लिए जो कोई भी सहायता किया है उनका धन्यवाद करूँगा। और ख़ास करके ये ट्रांसपोर्टेशन के विषय में संजू और विजय और उनके सारे साथी लोगों को मैं धन्यवाद करूँगा। थैंक यू जीसस नेम। हमारे साथ शाल और सचिन भी है, वो भी हमारे साथ है, उनका भी धन्यवाद करूँगा। और ये सारे हम मिल के इनको एक रेस्क्यू कर रहे हैं। तो थैंक यू सो मच फॉर ऑल योर प्रेयर। अगर आपके घर में या आपके आसपास अगर कोई ऐसे हैं, प्लीज़ हमें बोल दीजिएगा, हम कभी भी प्रभु की सेवा में आपके दरवाजे के ऊपर हाजिर रहेंगे। धन्यवाद। जय यीशु।